एबे पाणीपाग विभाग पक्षर आज प्रबल वर्षा संभावना नहीं 7टी जिला को जारी है हाई अलर्ट। उपकूल जिला समेत आभ्यंतर जिलागुड़िक आगामी 24 घंटा मध्य प्रबल वर्षा संभावना। 15 जिले में हेब बिजुली घड़घड़ी सांगक हालुका बा मध्यम धरणर वर्षा। एने आंचलिक पाणीपाग विज्ञानी उमाशंकर दास सूचना देते। तेज आगामी 24 घंटा मध्य समस्त जिला मानक वर्षा सांगक बिजुली घड़घड़ी जारी रही आसंता काली राज्यर पुणी 8टी जिला को प्रबल वर्षा संभावना नहीं पाणीपाग केन्द्र पक्षर सूचना जारी होती। सेपटे पुणी आउ एक वेस्टर्न डिस्टर्बांस बा पश्चिमा झड़ आसुथिबारु राज्य पाई पुणी बड़ वर्षार संभावना कला पाणीपाग विभाग। एने पाणीपाग विज्ञानी प्रोफेसर संदीप पट्टनायक कल नुआ रिपोर्ट जारी करछंती। निश्चय जानी रखंतु। ता पूर्वरु चैनल को नुआ करी आस्थिले चैनल को सब्सक्राइब कर नथिले एबे ही सब्सक्राइब करी घंटी बटन को दबाई रखंतु। सबु समय पाणीपागर ताजा अपडेट पाई परिबे। तेज आंचलिक पाणीपाग केन्द्र मिलता सूचना अनुसार वेस्टर्न डिस्टर्बांस प्रभाव में आज राज्य में वर्षार परिमाण बढ़ आगामी 36 घंटा मध्य राज्यर अधिकांश जिले में मध्यम प्रबल वर्षा जारी रही। उपकूल जिला समेत आभ्यंतर जिलागुड़िक वर्षार परिमाण बढ़ा सह बिजुली घड़घड़ी जारी रही। दक्षिण उपकूल समेत दक्षिण आभ्यंतर जिलागुड़िक हालुका वर्षा संभावना नहीं पाणीपाग विभाग सूचना देती। तेज आज सारा राज्य में पाग कोहला देखा मिल वेस्टर्न डिस्टर्बांस प्रभाव में राज्य में वर्षा जारी रहा सह पुणी आउ एक वेस्टर्न डिस्टर्बांस पश्चिमा झड़ आसवा नहीं पाणीपाग विज्ञानी आकलन करछंती। तेज आसंता 17 तारिख बेलू पुणी आउ एक वेस्टर्न डिस्टर्बांस ओडिशा उपरे प्रभाव पकेबा नहीं पाणीपाग विभाग पक्षर एने बड़ अपडेट जारी होईची। तेज आगामी 24 घंटा मध्य सुंदरगढ़ केउंझर मयूरभंज बालेश्वर भद्रक और जाजपुर जिले में अधिकांश स्थान में मध्यम प्रबल वर्षा सांगक बिजुली घड़घड़ी और गोटे किंबा दुईटी स्थान में कुआपथर वर्षार संभावना करछि पाणीपाग विभाग। एवं हालुका बा मध्यम धरणर वर्षा नहीं जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा पुरी खुर्दा कटक ढेंकानाल अनुगुल देवगढ़ समेत राज्यर दक्षिण उपकूल जिलागुड़िक आगामी 48 घंटा मध्य पश्चिमा झड़ प्रभाव में वर्षा जारी रही। आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर बड़ सूचना जारी होईची। सेपटे राज्य में आगक पुणी शीतर प्रभाव देखा मिल आगामी 12 तारिख ठारू राज्यर अधिकांश जिले में पुणी पागरे परिवर्तन होगा सह शीतर प्रभाव देखा मिल 16 तारिख पर्यंत शीत जारी रहा सह पुणी 17 रु आउ एक वेस्टर्न डिस्टर्बांस देखा मिल जहाँकि 20 तारिख पर्यंत यार प्रभाव रहा नहीं पाणीपाग विभाग पक्षर एबे बड़ सूचना जारी होईची।